दोस्तों अगर आपके पास भी है वीवो का कोई सा भी मोबाइल और अगर आपके वीवो मोबाइल में साउंड प्रॉब्लम आ रही है, आवाज़ नहीं आ रही है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हो। तो इसके लिए गाइस आपको करना क्या है। सबसे पहले तो गाइस अगर आपके वीवो में साउंड प्रॉब्लम आ रही है तो आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स में जाना है। मोबाइल की सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पर आपको साउंड या फिर वॉल्यूम का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको इन तीनों ऑप्शन को फुल रखना है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके मोबाइल में यहाँ पर इन तीनों का साउंड कम है तो यहाँ से इन तीनों ऑप्शन को फुल कर देना है। और इसके बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना है। यहाँ से फुल करने के बाद यहाँ से आपको बैक आना है। और इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको नीचे की ओर आना और यहाँ पर सिस्टम अपडेट ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर अगर आपके मोबाइल में कोई अपडेट आई होगी तो यहाँ पर आपको इसे अपडेट कर लेना है। तो यहाँ पर कोई अपडेट होगी तो यहाँ पर आपको अपडेट मिल जाएगी। तो मैंने जो है ऑलरेडी अपडेट करके रखा है, इसलिए कोई अपडेट शो नहीं कर रही है। अगर आपकी कोई अपडेट होगी तो यहाँ पर आपको अपडेट का ऑप्शन मिल जाएगा, जिससे कि दोस्तों आपको अपने मोबाइल को अपडेट कर लेना है। और यहाँ पर ये दो सेटिंग्स करने के बाद गाइज फिर भी प्रॉब्लम ठीक नहीं हो रही है तो आपको अपने मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट कर देना है। जी हाँ दोस्तों, स्विच ऑफ करने के बाद मोबाइल को स्विच ऑन करना है और इसके बाद आप देख सकते हो आपकी साउंड प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। और इसके अलावा दोस्तों फिर भी प्रॉब्लम ठीक नहीं हो रही है तो आपको यहाँ पर ऊपर चेक कर लेना। अगर आपको जो है एयरप्लेन मोड का तो ऑप्शन आपका ऑन नहीं हो गया, यहाँ पर ईयरफोन का जो है ऑप्शन यहाँ पर आप आइकन जो है शो होगा। अगर आपकी मोबाइल में यहाँ पर नोटिफिकेशन बार में ईयरफोन आइकन जो है शो हो रहा है तो शायद यहाँ पर आपके जो है ईयरफोन जैक में यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम हुई, कुछ कचरा वगैरह यहाँ पर गया हुआ, उस वजह से भी प्रॉब्लम आ सकती है। तो आपको यहाँ पर ईयरफोन का आइकन आपको देख लेना है। अगर ईयरफोन का आइकन नहीं आ रहा है फिर भी प्रॉब्लम ठीक नहीं हो रही, यहाँ पर ईयरफोन का आइकन भी नहीं है, तो यहाँ पर आपको जो है अब आपके मोबाइल में शायद से कोई हार्डवेयर की प्रॉब्लम होगी। तो आपको जो अपने नज़दीकी मोबाइल शॉप या फिर सर्विस सेंटर पर जाकर के आप अपने मोबाइल को रिपेयर करवा सकते हो। तो इस तरीके से आप अपने मोबाइल में जो है साउंड प्रॉब्लम को आप ठीक कर सकते हो।